Guys, back again with another video. In this video we are going to unbox fidget spinner, another fidget spinner from Daraz.pk, the cheapest fidget spinner ever I have bought from Daraz.pk. So let's get started. तो गाइज हमने किया ऐसे अनबॉक्स करने के बाद हमें मिला है ये पैकेज, जिसमें एक और फिजिट स्पिनर, इसे भी ओपन करते हैं। तो ये है भाई टर्बो फिजिट स्पिनर फ्रॉम Daraz.pk, जो है 360 डिग्री फिजिट स्पिनर, स्ट्रेस रिलीफ ब्लू कलर में। तो इसे साइड पर रखते हैं और इसे निकालते हैं स्पिनर को। तो भाई ये फिजिट स्पिनर है भाई इन ब्लू